हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल और मैं हूँ द टेक गाय। वेलकम टू माय चैनल। और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि 20 से 21,000 के अंदर बहुत तगड़ा वाला एडिटिंग पीसी। तो आप लोगों ने बहुत बहुत बार देखा है यूट्यूब का सर्च लिस्ट पे कि एडिटिंग पीसी अंडर 20,000। तो मैं हूँ बजट में और मुझे एक बजट में 4K का एडिटिंग पीसी चाहिए। तो उसके लिए मुझे एक तगड़ा तगड़ा चीज़ चाहिए, मतलब पीसी कंपोनेंट्स चाहिए। तो उसके लिए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कौन कौन सा प्रोसेसर, रैम, SSD मतलब ख़रीदना है ताकि आप बना सकते हो एक 4K या मल्टीपल एक 1080p का HD वीडियो एडिटिंग और गेमिंग पीसी। तो उसके लिए जल्दी से जल्दी इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को 1 से 10 लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल को। तो सबसे पहले आता है प्रोसेसर की बात में। तो प्रोसेसर की बात तो एकदम मेन पॉइंट होता है और हम लोगों ने प्रोसेसर जो लिया है थोड़ा सा चीप है। हम लोगों ने लिया है AMD का Ryzen 5 1600G। इसमें है रेटस्पायर कूलिंग सोल्यूशन और इसके साथ आपको मिलता है 6 कोर्स अप टू 3.6 गीगाहर्ट। और अगर आप इसको ओवरक्लॉक करोगे तो इसमें आएगा 3.9 गीगाहर्ट्ज़ का। यह है AM4 सॉकेट का और इसमें है 19 MB का कैश। तो आफ्टर इफेक्ट्स, माया, 3ds Max सब कुछ ही आप इसमें आसानी से चला सकते हो। अब बात आता है मदरबोर्ड पे। तो हम लोगों ने मदरबोर्ड पे लिया है MSI का A320M Pro VDS/S का V2 मदरबोर्ड। यह है AMD सॉकेट, AM4 का प्रोसेसर है इसमें Ryzen सीरीज़ भी आप डाल सकते हो CPU का। और इसका मैक्सिमम सपोर्ट है 32 GB का। ये DDR4 रैम सपोर्ट करता है, 2667 mAh मेमोरी और इसका प्राइस पड़ता है 3,800 रुपये। तो नेक्स्ट चले जाते हैं हम SSD की तरफ पे। SSD की तरफ पे हम लोगों ने लिया है किंगस्टन का SSD नाउ A400 120 GB इंटरनल सॉलिड स्टेट ड्राइव। यह है SA400S37 का और 120 GIN इसमें है। इसका प्राइस है 1936। यह मैंने ख़रीदा है अमेज़ॉन से। तो अब चले जाते हैं रैम के बारे में। रैम ने हम लोगों ने लिया है कॉर्सर का वैल्यू सेलेक्ट। यह है CMV8 का GX सीरीज़ और यह है 8 GB का इंटरनल DDR4 और ये चलता है 2400 मेगाहर्ट्ज़ पे और इसका वैल्यू है तकरीबन 4,200 रुपये। यह आप MD कंप्यूटर्स में मिल जाएगा आसानी से। अब कैबिनेट की बात करो तो कैबिनेट में हम लोगों ने सबसे चीपेस्ट कैबिनेट लिया है जो है जेब्रॉनिक्स का कैबिनेट स्प्रिंग सीजन। या आप इंडस्ट्री बाइंग से ख़रीद सकते हो। इसका प्राइस है सिर्फ और सिर्फ 600 रुपये। क्योंकि हम बजट है, बजट में सब कुछ चाहिए तो 600 रुपये तो एकदम परफेक्ट है। तो ये हार्ड ड्राइव भी एकदम चीपेस्ट है। ये है सीगेट का SATA 500 GB का डेस्कटॉप इंटरनल हार्ड डिस्क ड्राइव और इसका प्राइस है 1,399 रुपये। और ये है आप लोगों को मिलेगा फ्लिपकार्ट का होम डिलीवरी ऑप्शन पे। फ्लिपकार्ट पे ये आपको मिल जाएगा। MD कंप्यूटर्स में शायद ये नहीं होगा क्योंकि मैंने सर्च किया है। आप चाहो तो दूसरा कोई भी ऑनलाइन का कंप्यूटर साइट पे देख सकते हो। अगर आपको मिल जाए तो आप लकी हो जाओगे। एंड गाइस, एक चीज़ याद रखना कि ये सारा जो प्रोडक्ट मैंने दिखाया वो आपको और भी चीप प्राइस में मिलेगा अगर आप MD कंप्यूटर से ना खरीदो। अगर आप कोई अपना मतलब लोकल कंप्यूटर शॉप से खरीदो पर ब्रांडेड सब कुछ होना चाहिए तो आप इन लोगों से बार्गेन कर सकते हो कि मैंने देखो, आप बोल सकते हो कि 200 या 400 रुपये तो आप कमा ही सकते हो। इतना 20-25 हज़ार का मैं ले रहा हूँ सामान तो आप 200 या 400 या 500, मैंने तो क्या किया था 1,000 रुपये तक मैंने इसको कमा लिया था। तो ऐसे ही देखो, बार्गेन कर सकते हो आप। तो ये था आज का हम लोगों का PC बिल्ड और मैं इन सब चीज़ों को देखा हूँ और मेरा PC पे एग्जैक्टली एवरीथिंग सेम ही लगा हुआ है। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि ये सब मैंने जो चीज़ें बताया ये बजट में जल्दी से जल्दी आप ख़रीदो। और मैं गारंटी दे सकता हूँ कि आपको 4K एडिटिंग और काउंटर स्ट्राइक, असैसिन्स क्रीड सब कुछ एकदम आसानी से आप इसमें PUBG ज़्यादा से ज़्यादा आप बहुत आसानी से खेल सकते हो। तो इसके लिए एक लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल को। तब तक के लिए बाय बाय। शोविक हियर साइनिंग ऑफ।